हेलो एंड वेलकम टू AUS। आज मैं बताऊंगा बहुत ही आसानी से और स्टेप बाय स्टेप कि हमारे गूगल क्रोम में या किसी भी ब्राउज़र में अगर कोई भी वीडियो हम ओपन करते हैं, जैसे कि यूट्यूब की वीडियो या अदर वेबसाइट की वीडियो है, उसे ओपन करते हैं पर उसका साउंड जो है, आवाज़ जो है वो नहीं आती। वो आपके कंप्यूटर के ब्राउज़र में कुछ जो ब्राउज़र है उसमें कुछ सेटिंग करनी पड़ेगी, उसके बाद आपकी जो वो प्रॉब्लम है फिक्स हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं हमारा ये आज की बहुत ही डिफ़िकल्ट। यहाँ पर आपको समझ में नहीं आती तो आप स्टेप बाय स्टेप करेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाऊंगा ताकि आपको समझ में भी सही आए। तो दोस्तों, जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि मेरे आने वाली नई वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट नाउ। सबसे पहले हमें जाना है ब्राउज़र में। ये मैं आपको सुना देता हूँ। मेरे यहाँ पर यूट्यूब की वीडियो मैंने प्ले कर दी और उसका साउंड जो है वो नहीं आ रहा। यहाँ से भी फुल है और यहाँ से भी आप देख सकते हैं कि ये फुल है, फिर भी यहाँ पे आवाज़ नहीं आ रही। यहाँ पर आप देख सकते क्रॉसिंग मार्क पड़ा हुआ है, तो इससे हम हटाएंगे कैसे। तो दोस्तों चलिए, इसे मैं कर देता हूँ अभी पॉज। सबसे पहले आपको जाना है यहाँ पर, ये तीन डॉट देख रहे हैं यहाँ पर आप, यहाँ पर ये आप तीन डॉट देख रहे हैं, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से जाएंगे सेटिंग में। तो दोस्तों, सेटिंग में जाने के बाद सेकंड स्टेप जो है वो यहाँ पर आप जाएंगे, यहाँ पर एडवांस में जाएं। एडवांस में जाने के बाद आपको जाना है कंटेंट सेटिंग। ये आप देख रहे हैं कंटेंट सेटिंग, इस पर करते हैं क्लिक। कंटेंट सेटिंग पे जाने के बाद उसके बाद आपको ये दिख रहा है साउंड, ये साउंड यहाँ पर क्लिक करते हैं। साउंड के बाद अगर यहाँ पर इसे जो भी है मूड साइड दैट प्ले साउंड, इस पर कर दें ओके। और ये ओके हो गया। और उसके बाद आपको आना है नीचे, यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है, तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं, इस पर करना है क्लिक और इसे कर दें अलो। तो दोस्तों, ऐसे एक बार कर दें रिफ्रेश। रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पर क्लोज कर दें और यहाँ से अब हम करें प्ले। बहुत ही अच्छा आवाज़ आ चुका है। और दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। थैंक यू वंस अगेन।